बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ये व्यूअर्स, ये जमाल गढ़ी है। ये मर्दान से तकरीबन कुछ 15-16 किलोमीटर के फासले पर है। और यहाँ ये बुद्ध मत का मुकम्मल स्टूपा भी है और मुकम्मल गांव भी है। ये 4-4.5 हज़ार साल पुराना है और ये बहुत ही खूबसूरत जगह है, पहाड़ी के ऊपर है। आपने जब कभी मर्दान का विज़िट करना हो तो यहाँ ज़रूर आइएगा और बाकी आप ख़ुद मुलाहिज़ा फरमाएं। ये अंडरग्राउंड कोई कमरा है, पता नहीं ये किस मकसद के लिए बनाया गया था। अभी इनके जो छतें हैं वो सब उड़ चुके हैं, सिर्फ दीवारें और खंडरात बाकी हैं। ये भी कुछ मेहराब से बने हुए हैं, मेरे ख्याल में इसमें बुत पड़े हुए थे उस वक़्त। यहाँ जितने भी मूर्तियाँ और बुत निकले थे वो सब मर्दान म्यूजियम में पड़े हैं।